Good afternoon, all of you. In the previous class, we have to completed two applications of derivative. First is rate of change of quantity, and second is increasing and decreasing function. Now we are going on next application, tangent and normal line equation on curve. Equation of tangent and normal line on the curve y is equal to fx. Application third, equation of tangent and normal line, on curve, y is equal to fx at point P x1, y1. Equation of tangent and normal line on the curve y is equal to fx at point P x1, y1. This is origin. X-axis. This is y-axis. Now, this is the curve y is equal to fx. This is the curve y is equal to fx. P is the point P is the point on curve whose coordinate x1, y1. This is the curve y is equal to fx on curve y is equal to fx point P whose coordinates x1, y1. At point P we have to find equation of tangent line and normal line. If we draw this is tangent line at point P. This is normal line on curve at point P. Find karna hai? Equation of tangent line on curve y is equal to fx at point P. It means this is tangent line or this is normal line. Find the karna hai, ye jo tangent line hai, aur jo normal line hai, unki equation find karni hai. Kis pe? Ye jo curve y is equal to fx pe aur पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन पे, ये जो कर्व वाई जी टू एफ एक्स है उसके ये जो पी पॉइंट है
उस पर नॉर्मल और टेंजेंट लाइन की क्या फाइंड करनी है इक्वेशन. वी नो दैट इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन. वी नो दैट इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन which is passing through point P whose coordinates x1, y1. तो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन क्या होगी जो वन पॉइंट से पास हो रही है P पॉइंट से जिसे कोऑर्डिनेट्स एक्स वन कोमा वाई वन. क्या होगी इक्वेशन अंजलि शर्मा गुंजन. इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट P. गुंजन गुंजन कुमावत अंजलि शर्मा इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी. क्या होगी इक्वेशन वी हैव टू स्टडी अबाउट स्ट्रेट लाइन इन क्लास 11. तो इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन क्या होगी वन पॉइंट से पास हो रही है y माइनस y1 इज इक्वल टू स्लोप ऑफ लाइन इंटू एक्स माइनस एक्स वन. दिस इज द इक्वेशन ऑफ लाइन स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी वाई माइनस वाई वन इफ स्लोप ऑफ लाइन एम इंटू एक्स माइनस एक्स वन. दिस इज द इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी. गॉट इट any problem? No sir. तो y minus का y1 is equal to slope m into x minus x1. ये क्या equation of straight line which is passing through point P. P point से pass होने वाले line की equation. If this tangent line make an angle this tangent line make angle theta with positive x axis then we can easily find slope of tangent line. तो tangent line का slope क्या होगा ये जो tangent line है वो positive x axis का कितना angle form कर रही है theta. तो इसका slope क्या होगा क्या होगा tan थीटा. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन m इज इक्वल टू टेन थीटा. वी ऑल्सो नो दैट dy upon dx also represents slope of tangent line at that point. In 11th class, we have to study about geometric representation of derivative. ये जो function है y is equal to fx, we can differentiate with respect to x. तो differentiation of y with respect to x dy upon dx fx का f dash x. The value of dy upon dx
the value of dy upon dx represent slope of tangent line. जो dy upon dx है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन. ये जो टेंजेंट लाइन है इसका स्लोप, ये जो कर्व है y = fx, इसका जो डिफरेंशिएशन है dy upon dx वो क्या होगा? इसका स्लोप होगा. वो क्या होगा? इसका स्लोप होगा. स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी, एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, एक्स वन कोमा वाई वन. क्या फाइंड करना है? इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी. तो जो स्लोप जो कंसिडर करेंगे, स्लोप कंसिडर करेंगे इस टेंजेंट लाइन का किस पॉइंट पे करेंगे? पी पॉइंट पे. तो स्लोप आप कंसिडर करोगे इस टेंजेंट लाइन का तो स्लोप किस पॉइंट पे आएगा? पी पॉइंट पे. तो स्लोप आप कंसिडर करोगे कौन, किस पॉइंट पे लेना है? पी पॉइंट पे. तो स्लोप क्या है? dy अपॉन dx. स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन क्या है? dy अपॉन dx. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट p x1 y1 इज डिनोटेड बाय dy अपॉन dx एट पॉइंट p, एट पॉइंट p x1 y1. स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट p x1 y1 is denoted by dy upon dx at point p x1 y1, or dy upon dx p x1 y1, dy upon dx at point p x1 y1. This is the slope of tangent line at point p. This tangent line is passing through point P. जो tangent line है किस point से पास हो रही है? P point से पास हो रही है. और इस tangent line का slope क्या है? तो theta है, उसकी value क्या है? dy upon dx. तो slope है, slope of tangent line dy upon dx. मतलब जो slope consider करें किस point पे? P point पे. तो इस tangent line slope क्या होगा? dy upon dx at point P. ये जो टेंजेंट लाइन है पी पॉइंट से पास हो रही है और इसका स्लोप भी गिवन है. ये जो टेंजेंट लाइन है पी पॉइंट से पास हो रही है और इसका स्लोप भी अपने को गिवन है. तो इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, तो इक्वेशन क्या होती है? ये जो टेंजेंट लाइन है ओनली वन पॉइंट से पास हो रही है और इसका स्लोप भी गिवन है. तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन क्या होगी? वाई माइनस का वाई वन, इस लाइन का स्लोप, टेंजेंट लाइन स्लोप इंटू में एक्स माइनस एक्स वन. Then equation of tangent line on curve y is equal to fx at point p x1 comma y1. तो इक्वेशन जो टेंजेंट लाइन की जो इक्वेशन है वो जो टेंजेंट लाइन है किस पॉइंट से पास हो रही है? ओनली वन पॉइंट से पास हो रही है, स्लोप भी गिवन है. तो वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन. तो स्लोप क्या टेंजेंट लाइन का? डीवाई अपॉन डी एक्स किस पॉइंट पे कंसिडर करेंगे? पी पॉइंट पे. मीन्स एक्स वन कोमा वाई वन इंटू में एक्स माइनस एक्स वन. वाई माइनस का वाई वन इज इक्वल टू स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन डीवाई अपॉन डी एक्स at point P x1 comma y1 into x minus x1. This is the equation of tangent line at point P. जिस point पे करोगे, जिस point पे आप tangent line की equation find करोगे, उस point पे आपको क्या लेना है? Slope consider करना है. So this is the equation of tangent line on curve y is equal to fx at point P x1 comma y1. So y minus का y1 is equal to dy upon dx slope of tangent line at point P x1 comma y1 into x minus x1. ये जो equation है इसके similar है. Equation of straight line which is passing through point P, y minus y1 slope
इंटू एक्स माइनस एक्स वन, ये तो है स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन विच इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, सेम इक्वेशन है बट यहाँ पे चेंजेस क्या है, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी, तो वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू डी वाई अपॉन डी एक्स एट पॉइंट एक्स वन कोमा वाई वन इंटू एक्स माइनस एक्स वन, दिस इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन ऑन कर्व वाई इज इक्वल टू एफ एक्स एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, एनी प्रॉब्लम? No, sir. अब नाउ इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, जो इक्वेशन ऑफ नॉर्मल, दिस इज टेंजेंट लाइन और दिस इज नॉर्मल लाइन, इट मीन्स एंगल बिटवीन देम 90 डिग्री, एंगल बिटवीन देम नॉर्मल लाइन और टेंजेंट लाइन एक दूसरे क्या परपेंडिकुलर है, नॉर्मल लाइन एंड टेंजेंट लाइन आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, पी पॉइंट पे इसी कर्व पे, P पॉइंट पे क्या फाइंड करना है, नॉर्मल लाइन की इक्वेशन, तो वी नो दैट स्लोप ऑफ टू परपेंडिकुलर लाइन, स्लोप ऑफ, स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन इनटू स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, slope of normal line into slope of tangent line, of tangent line किसके इक्वल होगा, टू लाइंस, इफ टू लाइंस आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर देन व्हाट इज रिलेशन बिटवीन दियर स्लोप, इफ टू लाइंस आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर देन व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन दियर स्लोप, गुंजन कुमावत, दीपक, इफ टू लाइंस एल वन एंड एल टू आर परपेंडिकुलर द रिलेशन बिटवीन दियर स्लोप एम वन इंटू एम टू इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, माइनस वन, इलेवन क्लास में करवाया था ना, गॉट इट? यस सर। इफ टू स्ट्रेट लाइन एल वन एंड एल टू आर परपेंडिकुलर टू इच अदर देन रिलेशन बिटवीन दियर स्लोप एम वन इंटू एम टू इज इक्वल टू माइनस वन, द प्रोडक्ट ऑफ स्लोप ऑफ टू परपेंडिकुलर लाइन इज इक्वल टू माइनस वन, तो यहां पे तो नॉर्मल लाइन है और जो टेंजेंट लाइन है दोनों क्या परपेंडिकुलर है, इट मींस स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन इनटू स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन किसके इक्वल होगा, माइनस वन, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन फाइंड कर चुके हैं, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन, स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन, स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन माइनस स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन डीवाई अपॉन डी एक्स, डीवाई अपॉन डी एक्स, नाउ वी हैव टू फाइंड स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन एट पॉइंट पी, स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन एट पॉइंट P, slope of normal line at point P, x1 comma y1. अब यहाँ पे जो slope हमने consider किया है, tangent line का जो slope consider किया है, कि slope of normal line is equal to minus one upon slope of tangent line. अब slope of normal line at point P पे क्या होगा? Minus का one upon slope of tangent line at point P. स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन एट पॉइंट पी इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन, माइनस वन अपॉन डी वाई अपॉन डी एक्स एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, दिस इज द स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन एट पॉइंट पी. नाउ इक्वेशन ऑफ
नाउ इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, नाउ इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, दिस नॉर्मल लाइन इज पासिंग थ्रू पॉइंट पी एंड स्लोप माइनस का वन अपॉन डी वाई अपॉन डी एक्स एट पॉइंट पी. इट मीन्स जो नॉर्मल लाइन है वो भी किस पॉइंट से पास हो रही है, सिंगल पॉइंट से पास हो रही है, और स्लोप भी क्या है, फाइंड कर चुके हैं स्लोप भी अपने पास. तो इक्वेशन क्या होगी इस नॉर्मल लाइन की, देन इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, देन इक्वेशन ऑफ, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन ऑन कर्व, ऑन कर्व y इज इक्वल टू एफ एक्स एट पॉइंट पी, एट पॉइंट पी, एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन, एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन. तो y माइनस किस पॉइंट से पास हो रही है, किस पॉइंट से पास हो रही है नॉर्मल लाइन, एक्स वन कोमा वाई वन. तो y माइनस में y1 इज इक्वल टू स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन, तो स्लोप ऑफ नॉर्मल लाइन एट पॉइंट पी माइनस वन अपॉन डी वाई अपॉन डी एक्स एट पॉइंट एक्स वन कोमा वाई वन इंटू एक्स माइनस एक्स वन. दिस इज द इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन ऑन कर्व y इज इक्वल टू एफ एक्स एट पॉइंट पी एक्स वन कोमा वाई वन. This is the equation of normal line on curve y is equal to fx at point P x1, y1. Now, if theta is equal to 0 degree, if theta is equal to 0, theta is equal to 0, it means to tangent line hai, tangent line पॉजिटिव एक्स एक्सिस का कितना एंगल फॉर्म कर रही है, जीरो डिग्री. इट मींस स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन कितना है, जीरो. इट मींस स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन जीरो, स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन जीरो. तो वाई माइनस का वाई वन स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन जीरो, तो जीरो इंटू एक्स माइनस एक्स वन. तो वाई इज इक्वल टू वाई वन. दिस इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन व्हेन स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन जीरो. तो टेंजेंट लाइन का स्लोप क्या हो, जीरो डिग्री हो, थीटा की वैल्यू क्या हो, जीरो डिग्री, तब टेंजेंट लाइन की इक्वेशन क्या होगी, वाई इज इक्वल टू वाई वन. If theta is equal to 90 degree, slope tan theta tan 90 one upon zero infinite, tan 90 one upon zero is equal to infinite. So equation of tangent line y minus y1 1 upon 0 into x minus x1. So equation of tangent line x is equal to x1. This is the equation of tangent line. Equation of tangent line. Tangent line. When theta is equal to 0, then equation of tangent line at point P, y is equal to y1. Equation of tangent line. If theta is equal to 0, x-axis, this is y-axis, this is curve, y is equal to fx, y is equal to fx, point P, x1, y1. Equation of tangent line. This is the equation of tangent line. Tangent line. इसका मतलब ये जो tangent line है
थीटा की वैल्यू क्या हो, पहले थीटा ये थीटा ना जो टेंजेंट लाइन थी वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस एक्स एक्सिस का कितना एंगल फॉर्म हुआ थीटा। अब जो टेंजेंट लाइन है इस फॉर्म में होगी, इसका मतलब क्या हुआ थीटा की वैल्यू क्या होगी जीरो, थीटा की वैल्यू क्या होगी जीरो। इसका मतलब क्या हुआ जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है किसके पैरेलल होगी, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन किसके पैरेलल होगी एक्स एक्सिस के। तो व्हेन थीटा इज इक्वल टू जीरो देन इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन क्या होगा वाई इज इक्वल टू वाई वन। इट मीन्स इसमें इस केस में क्या होगा, इन दिस केस इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। व्हेन थीटा इज इक्वल टू जीरो देन इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी एक्स वन कॉमा वाई वन इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन पैरेलल टू एक्स एक्सिस। जो इक्वेशन है टेंजेंट लाइन की क्या है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। व्हेन थीटा इज इक्वल टू जीरो इट मीन स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन जीरो देन इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी इज इक्वल टू वाई इज इक्वल टू वाई वन। दिस इज द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन विच इज पैरेलल टू एक्स एक्सिस। जो इक्वेशन है टेंजेंट लाइन की व्हेन थीटा थीटा की वैल्यू क्या हो जाए जीरो, व्हेन थीटा इज इक्वल टू क्या हो जीरो। तो इस कर्व पे जो टेंजेंट लाइन की जो इक्वेशन आएगी इस पॉइंट पी पे वो क्या होगी इस एक्स एक्सिस से क्या होगी पैरेलल होगी। क्लियर। इफ थीटा इज इक्वल 90 डिग्री इट मींस एंगल ऑफ टेंजेंट लाइन विद पॉजिटिव एक्स एक्सिस 90 डिग्री P पॉइंट x1 कोमा y1 90 डिग्री टेंजेंट लाइन तो थीटा की जो वैल्यू है इस केस में क्या होगी 90 डिग्री। इट मींस अब जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन वो किसकी इक्वल होगी x इज इक्वल टू एक्स वन की इक्वल होगी, वाई वन का वाई वन इज इक्वल स्लोप थीटा जो 90 तो टेन 90 वन अपॉन जीरो तो y माइनस का वाई वन इज इक्वल वन अपॉन जीरो इंटू में एक्स माइनस एक्स वन। इट मीन जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है उसकी वैल्यू क्या होगी x इज इक्वल टू एक्स वन। दिस इज पैरेलल टू y एक्सिस पॉजिटिव y ये पॉजिटिव x एक्सिस दिस इज ओरिजिन। अब जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है वो किसके पैरेलल है y एक्सिस के। किस केस में व्हेन स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन क्या हो थीटा की वैल्यू क्या हो 90 डिग्री। इट मीन्स ये जो इक्वेशन x इज इक्वल एक्स वन जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है विच इज पैरेलल टू y एक्सिस जब थीटा की वैल्यू 90 डिग्री होगी तो जो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन है वो किसके पैरेलल होगी y एक्सिस से पैरेलल होगी। व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री देन द इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन इज पैरेलल टू x एक्सिस। एनी प्रॉब्लम? नो सर। गुंजन दीपक? नो सर। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट अबाउट टेंजेंट एंड नॉर्मल लाइन ऑन कर्व y इक्वल टू fx एट पॉइंट p x1 कॉमा y1। दिस कॉन्सेप्ट इज इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। y इज इक्वल टू x क्यूब माइनस 3x स्क्वायर प्लस 1 y इज इक्वल टू x क्यूब माइनस 3x स्क्वायर प्लस 1 फाइंड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन फाइंड इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी कोऑर्डिनेट 1, 2।
कर्व गिवन है y इज इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस का 3x² + 1, क्या फाइंड करना है? इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन ऑन कर्व एट पॉइंट पी. तो फर्स्टली वी हैव टू फाइंड स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन. तो स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन कैसे फाइंड करेंगे? dy/dx इसको रिप्रेजेंट करेगा स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन. तो y इज टू एक्स क्यूब माइनस का 3x² + 1, क्या करेंगे? डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x. डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x, y का डिफरेंशिएशन dy/dx, x क्यूब का डिफरेंशिएशन 3x² d/dx, x की पावर n, एंड x की पावर n माइनस 1. डिफरेंशिएशन ऑफ x की पावर n विद रिस्पेक्ट टू x इज इक्वल टू n इनटू में x की पावर n माइनस 1. तो dy/dx इज इक्वल टू x क्यूब का डिफरेंशिएशन 3x² माइनस 3 कांस्टेंट आउटसाइड x² डिफरेंशिएशन 2x और 1 का डिफरेंशिएशन 0. इट मींस 3x² माइनस 6x dy/dx. This is the slope of tangent line. Slope of tangent line. But we have to find value of slope of tangent line at point P. We have to require value of slope of tangent line at point P. So now we have to find value of slope of tangent line at point P. Slope of tangent line at point P 1, 2. So dy/dx at point 1, 2. X की जगह पुट करेंगे 1, तो 3 1 का स्क्वायर माइनस 6 × 1 3 माइनस 6 माइनस 3. इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी 1, 2. जो टेंजेंट लाइन है इस पॉइंट से पास होगी और स्लोप भी क्या है अपने वो फाइंड कर चुके हैं. तो इक्वेशन क्या होगी? y माइनस 2 स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट पी माइनस 3 इंटू एक्स माइनस एक्स 1. तो y-2 इज इक्वल टू माइनस 3x + 3. y + 3x - 5 इज इक्वल टू 0. This is the equation of tangent line on curve at point P 1, 2. Any problem? No, sir. Got it? Now, we have to start exercise 6.3. Any problem in tangent and normal line? Anjali, Gunjan, Deepak? No, sir.
क्वेश्चन फर्स्ट फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट लाइन टू द कर्व y इज इक्वल टू 3x4 माइनस 4x. एक्सरसाइज 6.3. फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल टू 3x4 माइनस 4x. कर्व क्या गिवन है? y इज इक्वल टू 3x4 माइनस 4x. स्लोप फाइंड करना है टेंजेंट लाइन का किस पॉइंट पे? x इज इक्वल टू 4 पे. तो फर्स्टली वी हैव टू डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x. डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x, dy अपॉन dx, y का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में, dy अपॉन dx इज इक्वल टू 3 आउटसाइड, x पावर 4 का डिफरेंशिएशन 4x क्यूब माइनस 4x का 4, 12x क्यूब माइनस 4. दिस इज द स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन, बट वी हैव टू फाइंड स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट x इज इक्वल 4. dy अपॉन dx व्हेन x इज इक्वल टू 4, एक्सीजा पुट करेंगे 4, तो 12 4 क्यूब माइनस 4, 12 4 क्यूब माइनस 4, 12 4 का क्यूब 64 माइनस 4, 12 इंटू 4 48 8, और 12 इंटू 6 72, 76 माइनस 4 वैल्यू 764. दिस इज द स्लोप ऑफ टेंजेंट लाइन इट x इज इक्वल टू 4 ऑन कर्व y इज इक्वल टू 3x पावर 4 माइनस 4x. एनी प्रॉब्लम इन क्वेश्चन फर्स्ट? नो सर. क्वेश्चन सेकंड, फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल टू x माइनस 1 अपॉन x माइनस 2 where x not equal to 2, it x is equal to 10. similar question है, differentiate करना है y को, dy upon dx, y is equal to x minus 1 upon x minus 2, dy upon dx, formula use करेंगे u upon v, x minus 2 का square, माइनस टू का स्क्वायर, एक्स माइनस टू आउटसाइड, एक्स माइनस वन का डिफरेंशिएशन, तो एक्स का डिफरेंशिएशन 1 और माइनस 1 का 0, तो इट मींस 1 माइनस एक्स माइनस टू आउटसाइड एंड एक्स माइनस 1 का डिफरेंशिएशन. सॉरी एक्स माइनस टू का स्क्वायर, x minus 2 outside, x minus 1 का differentiation. Now, minus x minus 1 outside and x minus 2 का differentiation. तो x minus 2 का differentiation क्या होगा? 1. dy upon dx, dy upon dx, x minus 2 minus x, तो cancel out, x x cancel out, minus का 2 plus का 1, it means minus का 1 upon x minus 2 का square. This is the value of slope of tangent line, but we have to find value of slope of tangent line at point x is equal to 10. dy upon dx when x is equal to 10, we put the value of x is equal to 10 in the slope of tangent line, minus 1 upon 10 माइनस 2 स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 10 माइनस 2 8 का स्क्वायर 64. दिस इज द वैल्यू ऑफ टेंजेंट लाइन एट पॉइंट x इज इक्वल टू 10, माइनस का 1 अपॉन 64. एनी प्रॉब्लम इन क्वेश्चन नंबर सेकंड? Now question number third.
फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस का एक्स प्लस वन एट द पॉइंट व्हिच एक्स कोऑर्डिनेट इज टू। सिमिलर क्वेश्चन है, डिफरेंशिएट करना है y को, तो dy अपॉन dx इज इक्वल टू थ्री एक्स स्क्वायर माइनस वन और x की वैल्यू क्या पुट करनी है, टू। क्वेश्चन नंबर थर्ड ट्राई करना आप लोग। क्वेश्चन नंबर फोर, फाइंड द स्लोप ऑफ द टेंजेंट टू द कर्व y इज इक्वल टू एक्स क्यूब माइनस का थ्री एक्स प्लस टू एट द पॉइंट व्हिच x कोऑर्डिनेट इज थ्री। सिमिलर क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइंड द स्लोप ऑफ द नॉर्मल टू द कर्व। फाइंड द स्लोप ऑफ द नॉर्मल टू द कर्व, किसका फाइंड करना है, नॉर्मल लाइन का स्लोप फाइंड करना है, तो x इज इक्वल टू नंबर फाइव, फाइंड द स्लोप ऑफ नॉर्मल टू द कर्व y x इज इक्वल टू a cos थीटा, x इज इक्वल टू a cos क्यूब थीटा, y इज इक्वल टू a sin क्यूब थीटा। कौन सी फॉर्म है, x इज इक्वल टू ए कोस क्यूब थीटा, वाई इज इक्वल टू ए साइन क्यूब थीटा, कौन सा फंक्शन है, डेरिवेटिव में किया था ना आपने, कौन सी फॉर्म है, अंजलि पैरामेट्रिक फॉर्म ऑफ फंक्शन, कौन सी फॉर्म है, पैरामेट्रिक फॉर्म ऑफ फंक्शन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड वैल्यू ऑफ dy अपॉन dx, डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो dx अपॉन d थीटा इज इक्वल टू a कांस्टेंट, x क्यूब थीटा डिफरेंशिएशन क्या होगा, डिफरेंशिएशन ऑफ x क्यूब थीटा। अंजलि व्हाट इज द डिफरेंशिएशन ऑफ x क्यूब थीटा, गुंजन गुंजन कुमावत, दीपक शर्मा, एक कोस क्यूब थीटा का डिफरेंशिएशन, गुंजन अंजलि अंजलि शर्मा, बेटा जब तक आप इंटरेक्ट नहीं करोगे तो डिजिटल क्लास है, रेस्पॉन्स तो दो आप लोग, x इज इक्वल टू a cos क्यूब थीटा, जब आप x को डिफरेंशिएट करोगे विद रिस्पेक्ट टू थीटा, तो dx अपॉन d थीटा इज इक्वल टू a cos क्यूब थीटा डिफरेंशिएशन, 3 cos थीटा, 3 cos स्क्वायर थीटा, कोस क्यूब थीटा डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन क्या होगा, थ्री कोस उसके थीटा, अब जो कोस थीटा है उसको क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करेंगे, तो माइनस का साइन थीटा, तो ए कोस क्यूब थीटा का डिफरेंशिएशन क्या होगा, ए कांस्टेंट है आउटसाइड, कोस क्यूब थीटा का डिफरेंशिएशन थ्री कोस उसके थीटा, और नाउ कोस थीटा डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा। सिमिलरली वी हैव टू फाइंड डी वाई अपॉन डी थीटा, डी वाई अपॉन डी थीटा, ए साइन क्यूब थीटा क्या होगा डिफरेंशिएशन, साइन क्यूब थीटा डिफरेंशिएशन, थ्री साइन स्क्वायर थीटा,
थीटा. वेरी गुड. क्या होगा? थ्री साइन स्क्वायर थीटा इंटू कोस थीटा. तो वी नो दैट डी वाई अपॉन डी एक्स इज इक्वल टू डी वाई अपॉन डी थीटा डिवाइड डी एक्स अपॉन डी थीटा. डीवाई अपॉन डी थीटा थ्री ए साइन स्क्वायर थीटा कोस थीटा डिवाइड डी एक्स अपॉन डी थीटा माइनस थ्री ए कोस स्क्वायर थीटा साइन थीटा. कैंसिल आउट थ्री थ्री ए से थ्री ए कैंसिल आउट. वन साइन कैंसिल आउट. वन पावर कैंसिल आउट. इट मीन्स डीवाई अपॉन डी एक्स dy upon dx is equal to minus sin remaining denominator में cos remaining. तो sin theta upon cos theta tan theta. तो dy upon dx is equal to minus tan theta. Got it? Yes sir. dy upon dx is equal to minus tan theta. Find the slope of the normal line. Find the slope of normal to the curve theta is equal to pi by 4. It is equal to pi by 4. So slope of normal line. क्या होगा normal line slope? Slope of normal line minus 1 upon slope of tangent line. Tangent line slope क्या है? Minus tan theta. It means 1 upon tan theta. तो slope find करना normal line किस point पे? Where theta is equal to pi by 4. तो slope of normal line at theta is equal to pi by 4. 1 upon tan pi by 4. tan pi by 4 क्या होगा? Value क्या हो tan pi by 4 की? 1 by 2. टेन पाई बाई फोर 1/2 होगा. कब तक लर्न करोगे आप ये वैल्यू? अगर 9th क्लास स्टडी कर रहे हो आप. टेन पाई बाई फोर कितना होता है? 1. तो स्लोप कितना रहेगा? 1. एनी प्रॉब्लम इन क्वेश्चन नंबर 5? नहीं सर. जो बड़ा जो भी फॉर्मूलाज वगैरह है आपको लर्न करने पड़ेंगे. विदाउट फॉर्मूलास प्रॉब्लम रहेगी आपको. 11th क्लास में मैंने बोला था आपको, तो डिफरेंशिएशन के जो फॉर्मूले हैं, ट्रिग्नोमेट्री के जो फॉर्मूले सारे आपको अच्छे से लर्न होने चाहिए. तो बेटा फॉर्मूले जो भी हैं सारे फॉर्मूले लर्न करो आप अच्छे से. तो क्वेश्चन नंबर 1-5 प्रॉब्लम है किसी क्वेश्चन में? एनी प्रॉब्लम इन क्वेश्चन 1-5? नॉट. तो टुडे होमवर्क क्वेश्चन 6-7-8. इसकी तो रिमेनिंग क्वेश्चन है एक्सरसाइज 6.3 के, वो विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल ट्राई करने आप लोगों को. प्रैक्टिस रिमेनिंग क्वेश्चन ऑफ एक्सरसाइज 6.3 विद द हेल्प ऑफ एग्जाम्पल. ओके, आज की क्लास में जो प्रॉब्लम तो पूछो आप लोग. एनी प्रॉब्लम इन टुडे क्लास? ना सर. मैडम मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, जो भी ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले हैं, डिफरेंशियल के फॉर्मूले हैं, सारे फॉर्मूले आपको अच्छे से लर्न होने चाहिए. जो भी कॉन्सेप्ट हैं डिफरेंशिएशन के, पैरामेट्रिक फॉर्म हो, लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन हो, एक्सपोनेंशियल डिफरेंशिएशन हो, इम्प्लिसिट फंक्शनल डिफरेंशिएशन फाइंड करना हो, वो सब आने चाहिए आपको, तभी सोल्व कर पाओगे क्वेश्चन. अदरवाइज प्रॉब्लम रहेगी इसमें एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में. भाई एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का मतलब ये है कि भाई आप डेरिवेटिव स्टडी कर चुके हो, देन वी हैव टू कम
ऑन द एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव। तो डेरिवेटिव जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो अच्छे से रिवाइज करो आप लोग, जो भी फॉर्मूले हैं ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले हैं और जो डिफरेंशिएशन के जो फॉर्मूले हैं अच्छे से रिवाइज करो। ओके ओके सर।